شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. محترم حاضرین، اب اس بزم کا تقاریر کا سلسلہ شروع ہوا چاہتا ہے. سب سے پہلے کسی بھی عنوان ہو یا موضوع ہو، اس کے تعلق سے اس کا معنی، مفہوم اور اس کی اہمیت کو جاننا یہ بہت بڑی اہم بات ہے. تو اسی عنوان پر روشنی ڈالنے کے لیے شیخ افسر اللہ خان عمری نظیری حفظ اللہ کو دعوت دیتا ہوں. اس سے پہلے کہ میں ان کو دعوت دوں، ان کا مختصر تعارف پیش کر دینا مناسب سمجھتا ہوں. شیخ محترم اپنے تعلیمی سفر جامعہ دارالسلام عمر آباد میں کیے، پھر عالم اور فضیلت ختم کرنے کے بعد مزید اپنی تعلیمی سفر کو جاری رکھنے کے لیے جامعۃ الامام سید نذیر حسین دہلوی رحمہ اللہ بنگلور کا رخ کیے اور وہاں کلیۃ الحدیث کے شعبے میں اپنی فراغت حاصل کیے. پھر اس کے بعد اب شیخ محترم آسپیر کالج بنگلور میں بحیثیت مدرس اپنے خدمات انجام دے رہے ہیں. تو میں اب ادباً گزارش کرتا ہوں شیخ افسر اللہ خان عمری نظری حفظہ اللہ وہ آئیں، جن کا عنوان ہے تحفظ رسالت، معنی اور مفہوم، اہمیت اور ضرورت. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. محترم حضرات، علماء اکرام اور پردہ نشین خواتین اسلام، میں نے حمد و صلات کے بعد آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی ایک آیت تلاوت فرمائی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کو اس کی ایک بہت بڑی نعمت کو یاد دلایا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین، یقیناً اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر ایک بڑا احسان فرمایا ہے. اللہ کا احسان کیا ہے مومنوں پر؟ اللہ نے آگے فرمایا اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب اللہ نے انہی میں سے ایک رسول مبعوث فرمایا، بھیجا، یتلو علیہم آیاتی، اور رسول ان پر اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سناتا ہے، ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ فرماتا ہے، انہیں پاک و صاف کرتا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے گرچہ کہ یہ لوگ اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو ایک بہت بڑی نعمت، ایک بہت بڑے احسان سے تعبیر کیا. اللہ نے کہا کہ یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے تمہارے درمیان ایک رسول کو مبعوث فرمایا، تمہارے درمیان اللہ نے ایک رسول کو بھیجا ہے. پتہ کیا چلا؟ نبی یہ امت کے لیے بہت بڑا انعام ہے اللہ تعالیٰ کا. رسول اور پیغمبر یہ امت پر اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے. اس اتنی بڑی نعمت کی قدردانی ہونی چاہیے. جب نبی کی بعثت، نبی ایک انسان کو اللہ تعالیٰ جب نبی بنا کر بھیجتا ہے
तो ये बहुत बड़ी नियामत, इस नियामत की कदरदानी होनी चाहिए। अल्लाह ने जब लोगों के दरमियान, किसी कौम के दरमियान जब एक रसूल भेजता है, तो रसूल जब तक उस कौम में ज़िंदा रहता है तो अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाते हैं। ये अल्लाह की ज़िम्मेदारी होती है कि अल्लाह ताला उस रसूल की हिफाजत करे। आप देखिए कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक बक़ैद हयात थे, आप जब तक ज़िंदा थे, अल्लाह ने हर सूरत में और हर हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। आपकी कौम ने जब आपको जादूगर कहा, काहिन कहा, मजनून और पागल कहा, अल्लाह ने आसमानों से वही नाजिल फरमाई और आपकी हिफाजत फरमाई और कहा कि आपका ये रसूल पागल नहीं है, मजनून नहीं है, जादूगर नहीं है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही यूहा, रसूल जो भी बातें तुमको बताता है, जो भी चीज़ तुमको पहुंचाता है, ये अल्लाह की तरफ से। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब तक आप बक़ैद हयात थे हिफाजत फरमाई। नबी के इंतकाल के बाद, अब नबी ज़िंदा नहीं, आप वफात पा गए, तो नबी के इंतकाल के बाद नबी की रिसालत और आपकी नबूवत की हिफाजत कैसे हो? तहफ्फुज़ रिसालत जो इस कॉन्फ्रेंस का थीम और उन्वान है, इसको समझने की ज़रूरत है कि हम मुसलमान हैं और हम जो कलिमा पढ़ते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, हम में से हर मुसलमान इस बात की गवाही देता है कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, कोई माबूद बरहक नहीं, और अल्लाह की वहदानियत की गवाही के साथ हम इस बात की भी गवाही देते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल और अल्लाह के बंदे हैं। जब हम रसूल की रिसालत की गवाही देते हैं तो बहुत सारे मुसलमान रसूल की रिसालत की गवाही का मतलब नहीं समझते। आदमी, एक मुसलमान अपनी ज़बान से ये कह देता है कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। सिर्फ ज़बान से ये कह देना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं काफ़ी नहीं है, जब तक हम रसूल की रिसालत को नहीं समझेंगे, जब तक हम रसूल की रिसालत और आपकी नबूवत को नहीं समझेंगे, हमारा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही देना नाकाफ़ी है। तहफ्फुज़ रिसालत, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और आपकी नबूवत की हिफाजत कैसे हो, इसका तहफ्फुज़ कैसे करें, इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का जो तहफ्फुज़ है, इसकी हिफाजत बहुत सी शक्लों में और बहुत सी सूरतों में हो सकती है। सबसे पहली चीज़ तहफ्फुज़ रिसालत का सबसे अहम पहलू और सबसे अव्वलीन फरीज़ा, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और आपकी नामूस की हिफाजत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम करना, आपसे मोहब्बत करना और आपकी इज़्ज़त और नामूस की हिफाजत करना, ये हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, ये हर मुसलमान का ईमानी फरीज़ा है। जब भी किस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी होती है या आपकी इज़्ज़त और नामूस के साथ खिलवाड़ किया जाता है, तो ये हर मुसलमान की ज़िम्मेदारी है कि वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस की हिफाजत करें। आपकी इज़्ज़त और नामूस के साथ जो खिलवाड़ होता है, उसकी उसका कैसा इकदाम, उस पर उसको कैसे रोका जाए, उसकी रोकथाम के लिए क्या किया जाए, क्या इकदाम करने चाहिए, ये मुसलमानों की इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है। तो मेरे भाइयों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम, आपसे मोहब्बत और आपकी इज़्ज़त करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, ये ईमान का हिस्सा है। क़ुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरह हुजरात में फ़रमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी, ए ईमान वालों, अपनी आवाज़ें नबी की आवाज़ पर बुलंद ना करो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम
और आपका अदब इतना हम मुसलमानों के पास होना चाहिए कि नबी के सामने अपनी आवाज़ें भी बुलंद ना करें। कोई मुसलमान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आपके सामने आपकी मौजूदगी में अगर आपकी आवाज़ से ज़्यादा अपनी आवाज़ बुलंद करता है तो ये बेअदबी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इज़्ज़त ना करना शुमार होता था। एक मुसलमान को इस सूरह हुजरात में कि इस आयत में अल्लाह ताला ने इस बात का हुक्म दिया कि अपनी आवाज़ें नबी की आवाज़ से बुलंद ना करूँ। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में कभी अपनी आवाज़ें बुलंद नहीं करते थे, आपके सामने ज़ोर से चिल्लाकर बात नहीं करते थे। क्यों? क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बुलंद आवाज़ से बात करना यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी थी और आपकी तौहीन शुमार की जाती थी। आज अगर दुनिया के किसी भी कोने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाती है और आपकी इज़्ज़त व नामूस के साथ खिलवाड़ किया जाता है या आपकी ज़ात पर हमला किया जाता है, चाहे मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, तो ये मुसलमानों की इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वालों का को रोकें और आपकी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमाएं, मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो। सहाबा इकराम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब कोई गुस्ताखी करता या आपकी इज़्ज़त व नामूस पर हमला करता तो फौरन उसकी रोकथाम किया करते थे, फौरन उसका जवाब दिया करते थे। ये मुसलमानों की इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का तहफ़ का एक अहम पहलू ये है कि हम मुसलमान ख़त्म नबूवत के अकीदे को महफूज और इस अकीदे का तहफ़ फरमाएँ। आप देखेंगे इस्लामी तारीख में बहुत सारे लोग नबूवत का दावा कर बैठे, अस्वद अनसी, मुसैलमा कज़्ज़ाब और हमारे हिंदुस्तान में ग़ुलाम अहमद क़ादियानी, बहुत सारे लोगों ने झूठे नबूवत का दावा किया और आज भी आप देखेंगे कि इस अकीदे को मानने वाले बहुत सारे लोग हमारे मुल्क में रहते हैं, बसते हैं और उनकी बाकायदा बस्तियां हैं जहां ये लोग क़ादियानियत को अपनाते हैं और ये लोग क़ादियानी हैं। इनका अकीदा है कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी नहीं हैं और ये इस बात का दावा करते हैं कि ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अल्लाह का एक रसूल और अल्लाह का एक नबी है, जो कि एक झूठा दावा है। तो ये हम मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है कि हम अकीदे ख़त्म नबूवत के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब दुनिया में क़ियामत तक कोई नबी आने वाला नहीं, क़ियामत तक नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबियों के आखिरी नबी हैं और अब ख़ातमुन नबीयीन हैं, आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं। अगर आपके बाद क़ियामत तक अगर कोई इंसान इस बात का दावा करे कि मैं अल्लाह का नबी और अल्लाह का रसूल हूँ तो उसका ये दावा झूठा है और वो इंसान झूठा है। क़ुरान मजीद में अल्लाह ताला ने वाज़ह तौर पर कहा मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमुन नबियीन, के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं, लेकिन वो कौन है? अल्लाह के रसूल और ख़ातमुन नबीन। मतलब ये है कि आप आखिरी नबी हैं। जंग तबूक के मौके पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मदीना और अहले मदीना की ज़िम्मेदारी सुपुर्द कर रहे थे, अली रज़ी अल्लाह तआला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, सारे सहाबा निकल रहे थे, अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आपने मदीने में आपके पीछे खलीफा बनाकर छोड़ा ताकि अली रज़ी अल्लाह तआला मदीना और मुसलमान मदीने के मुसलमानों की हिफाजत कर सकें। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये बात अच्छी नहीं लगी कि मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों और कमज़ोर लोगों के बीच में छोड़कर जा रहे हैं। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप मुझे औरतों और कमज़ोर लोगों के दरमियान छोड़कर जा रहे हैं?
मदीना में, मैं भी इस जंग में शरीक होना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐसी बात नहीं है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अंत मिन्नी बि मंजिलति हारून मिन मूसा, तुम मेरे लिए वैसे ही हो जैसे हारून मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अल्लाह ताला के पास तौरात लेने के लिए गए तो अपने पीछे अपने भाई हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम को छोड़ कर गए थे। तो तुम्हारी मिसाल भी वैसे ही जैसे हारून की मिसाल है। वलाकिन ला नबिया बादी, हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम मूसा के बाद अल्लाह के नबी थे, अल्लाह के पैगंबर थे, लेकिन मेरे बाद कोई नबी कोई पैगंबर आने वाला नहीं है। तो मेरे भाइयों, तहफ्फुज़े रिसालत का एक अहम जुज और एक अहम पार्ट, एक अहम हिस्सा, इस बात का हमें इस बात की हिफाजत करनी होगी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी आने वाला नहीं। हमारे समाज में, हमारे मुल्क में, हमारे मुआशरे में अगर कोई इंसान इस बात का दावा करे कि मैं अल्लाह का नबी हूँ तो वो इंसान झूठा है, कज़्ज़ाब है, उसकी बात का यकीन ना करें और उसकी बात को झूठ करार दें। बहुत सारे लोग, बहुत सारे भोले भाले और सादा लोग मुसलमान इस अकीदे में फंस जाते हैं और ये समझते हैं कि जो इंसान नबूवत का दावा कर रहा है वो सच्चा है। तो ये हम मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है, ख़ासकर सलफ़ी मनहज के जो मुत्तबईन हैं, जो फॉलोअर्स हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि अगर मुआशरे में कोई ऐसा फितना बरपा हो जिस फितने में कोई शख्स अपने आप को अल्लाह का नबी या अल्लाह का रसूल बताए तो इस फितने को रोकने की ये हमारी ज़िम्मेदारी है। तहफ्फुज़े रिसालत का एक और अहम पहलू वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और आपकी इरशादात की हिफाजत। बहुत अहम चीज़ है हमारे मुआशरे में, हमारे मुस्लिम मुआशरे में बहुत सारे मुसलमान ज़ईफ़ और मनघड़त अहादीस पर अमल करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात थी, आपके जो अक़वाल थे, आपके जो स्टेटमेंट से, आपकी जो अहादीस सही सनदों से जो साबित हैं उनकी हिफाजत की जाए। मेरे भाइयों, आप देखिए कि मुहद्दिसीन उलमाए हदीस ने, हदीस के जो उलमा थे, मुहद्दिसीन जिनको हम कहते हैं, उन्होंने कितनी मेहनतें की प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की हिफाजत में। उन्होंने अपने रात दिन एक कर दिए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और आपकी सुन्नतों की हिफाजत में, और कितनी मीलों का सफ़र उन्होंने तय किया। इमाम अल-बुखारी रहमतुल्लाह के बारे में आता है कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का उन्हें इल्म हुआ और पता चला कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस फ़लाँ आदमी के पास है, तो उस एक हदीस को लेने के लिए हज़ारों मील का फासला तय किया। ये क्यों? प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की हिफाजत। हम अहले हदीस हैं, हम सलफ़ी मनहज के मानने वाले हैं, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हमारे मुआशरे में अगर ज़ईफ़ हदीसें या ऐसी बातें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब कर दी गई जो साबित नहीं हैं, तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि सही अहादीस को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा सही तालीमात को हम अपने मुआशरे में आम करें, और अगर हदीस ज़ईफ़ है, मनगढ़ंत है, उस पर अमल ना करें। ये हमारी ज़िम्मेदारी है। हम मुस्लिम नौजवान, ख़ासकर अहले हदीस नौजवान, सोशल वर्क में बहुत मुलव्वस नज़र आते हैं, बहुत मशगूल, हम हर काम करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, यतीमों का सहारा बनते हैं, बहुत से सोशल वेलफेयर जो सोशल वर्क हैं उसको हम करते हैं, लेकिन जो असल जो हमारा काम है प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की हिफाजत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की नशर व इशाअत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आपके जो काम थे उनको लोगों में आम करना, इस काम में हम बहुत पीछे नज़र आते हैं। ये असल काम है कि आप लोगों में प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित शुदा हदीसें उनको आम करें, और जो गलत अहादीसें या मनगढ़ंत हदीसें या ज़ईफ़ हदीसें जो लोगों में आम हैं उसको रोकें और लोगों को समझाएं। एक और अहम चीज़ जो तहफ़्फ़ुज़े रिसालत में आती है वो बिदात और खुराफात की रोकथाम। आप मुआशरे में
अपने घर में या अपने गली कूचे में या अपने गांव बस्ती में लोगों को जब बिदआत व खुराफात पर अमल करते देखते हैं तो ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप लोगों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें बताएं, और जो लोग बिदआत व खुराफात पर अमल कर रहे हैं लोगों को इन बिदआत व खुराफात पर अमल करने से रोकें। और हर काम, हर वो काम, नया काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, आपने देखा होगा, और हर साल हम देखते हैं कि मीलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के नाम पर बहुत सारे मुसलमान नाच गाने, डीजे, रक्स, बहुत डांसिंग, ना जाने कैसे कैसे खुराफाती और बिदअती काम सर अंजाम देते हैं। ये हमारी ज़िम्मेदारी, ये हम अहले हदीस के फॉलोअर्स की ज़िम्मेदारी है कि हम अहले हदीसों की ज़िम्मेदारी है कि हम लोगों को बताएं कि ये जो काम हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के नाम पर या आपकी मीलाद के नाम पर जो हम कर रहे हैं ये सरासर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ख़िलाफ़ है, ये आपकी लाई हुई शरीयत के ख़िलाफ़ है, ये आपके छोड़े हुए दीन के ख़िलाफ़ है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। भाइयों, बिदआत खुराफात जिस माशरे में रहते हैं, पैदा होती हैं, और जो जिस माशरे में लोग बिदआत व खुराफात पर अमल करते हैं वहाँ सुन्नतें ख़त्म हो जाती हैं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें ख़त्म हो जाती हैं। सलफ़ में से किसी ने कहा था, मबतदा अहदुन बिदअतुन इल्ला खरजत हलावतुल ईमान मिन क़ल्बे। सलफ़ में से किसी ने कहा था कि जब भी कोई इंसान किसी बिदअत को ईजाद करता है, कोई भी शख्स, कोई भी मुसलमान जब किसी बिदअत को ईजाद करता है, बिदअत को जन्म देता है, तो उसके दिल से सुन्नत की मोहब्बत निकल जाती है। जिस माशरे में बिदअत हो वहाँ प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें बाकी नहीं रहती। याद रखो, जिस माशरे में बिदअत व खुराफात हों वहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें बाकी नहीं रहती। क्यों? क्योंकि सुन्नतें और बिदअतें एक जगह जमा नहीं हो सकती। जिस माशरे में बिदअतें हों वहाँ खुद ब खुद प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें ख़त्म हो जाती हैं। तो ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की हिफाजत है कि हम माशरे से बिदअत व खुराफात को ख़त्म करें। आखिरी बात, जिस बात पर मैं अपनी बात को ख़त्म करना चाहता हूँ, आज का ज़माना सोशल मीडिया का ज़माना है। हम देखते हैं कि फेसबुक और सोशल मीडिया पर बहुत सारे सो कॉल स्कॉलर्स, नाम निहाद उलमा, जो बात करने में बहुत माहिर होते हैं, जिनकी बात लोग सुनते हैं, बिदाती लोग, खुराफाती लोग, जो अपनी मन बुद्धि को, जो अपनी ख्वाहिशात को प्यारे अपने अल्लाह ताला के दीन में दाखिल करते हैं। और हम मुसलमान, ख़ासकर नौजवान, सोशल मीडिया पर हर बोलने वाले को सुनते हैं। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के तहफ़ के ख़िलाफ़ है। जो भी आ रहा है, मिर्ज़ा इंजीनियर मिर्ज़ा हो, या आज का जो अहमद शकील के नाम से कोई शख्स हिंदुस्तान में पैदा हुआ है, उसके अपने नज़रियात, अपनी थ्योरीज़, अपनी फ़िलासफ़ी, और हम मुस्लिम नौजवान जो भी सोशल मीडिया पर आ रहा है उसकी बात को सुनते हैं, ना सिर्फ सुनते हैं उसकी बात को आगे भी फॉरवर्ड कर रहे हैं। ये प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के तहफ़ के ख़िलाफ़ है। आप याद रखो, ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आपको इस बात का यकीन कर लेना चाह रहा है, जो आदमी, जिस आदमी की बात आप सुन रहे हैं, जो सोशल मीडिया पर आ रहा है, क्या हम उसकी बात सुन सकते हैं या नहीं, क्या वो मोतबर है या नहीं, क्या वो रिलायबल और ट्रस्टवर्दी है या नहीं, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात पहले ही बता दी थी, इन अख्वफ मा खाफु अला उम्मती कुल्लु मुनाफिक अलीमुल लिसान। सुभानअल्लाह, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को बग़ौर सुनिए मेरे भाइयों, मेरे बहनों, बग़ौर सुनिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिस बात का डर मुझे उम्मत पर है, उनमें से एक बात ये भी है कि मेरी उम्मत ज़बान के माहिर और मुनाफिक की बात से सहमत हो जाएगी और उसकी बात को सुनने लग जाएगी। इस उम्मत में ऐसे लोग आएंगे
इस उम्मत में ऐसे लोग पैदा होंगे जो ज़बान के बड़े माहिर होंगे, उनकी ज़बान बहुत महारत की होगी, बड़े माहिर होंगे, लेकिन मुनाफिक दीन की बात कुछ और होगी। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ और बात बताई होगी, लेकिन वो अपनी बात प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात बताकर लोगों को सुनाएंगे, ये कहेंगे कि मैं जो बात बता रहा हूँ ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, या वो जो बातें बताते हैं वो बिल्कुल सहाबा के समझ और सहाबा के फहम से मुख्तलिफ और अलग होगी। तो मेरे भाइयों, हम मुस्लिम नौजवानों को इस बात का यकीन कर लेना ज़रूरी है कि सोशल मीडिया पे जो ये उलमा आते हैं, जो अपने आप को उलमा बताते हैं और ऐसी ऐसी बातें आपको बताते हैं जो कभी आपने अपने उलमा मोहतबर उलमा से सुनी नहीं होगी, तो ये आपकी ज़िम्मेदारी है, आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप किसी भी आदमी को सुनने से पहले, उसकी बात को अपनाने से पहले इस बात का यकीन कर ले कि जो आदमी आपको कुछ बात दीन के नाम पे बता रहा है, शरीयत के नाम पे बता रहा है, क्या वो आदमी मोतबर है, क्या उसकी समझ वही समझ है जो सहाबा की थी, दीन की जो बात वो बता रहा है क्या वही बात है जो सहाबा ने समझी थी। अगर नहीं तो फिर ऐसे लोगों की बात सुनने से अपने आप को बचा लो, क्योंकि यही लोग हैं जो आपको जहन्नम रसीद करेंगे, जो आपको जहन्नम लेकर जाएंगे। और इसीलिए सलफ ने कहा था, इन हादल इल्म दीनुन फंजुरु अम्मन तखुदून दीनकुम, ये इल्म, ये हदीस का इल्म, ये दीन का इल्म, ये दीन का हिस्सा है। आप ये ना कहें कि हर चलो उसकी बात सुन लेते हैं, बात सुनने में क्या खराबी है। भाइयों याद रखो, ये जो आप जिस आदमी के पास इल्म ले रहे हैं, जिस आदमी की बात आप सुन रहे हैं, ये दीन है, ये दीन का हिस्सा है, और आपको इस बात का यकीन करना ज़रूरी है कि आप अपना दीन किससे ले रहे हैं, क्या आप अपना दीन एक मनहज से अलग, एक बिदाती या खुराफाती से इल्म ले रहे हैं, या एक सुन्नत का मुत्तबे, सुन्नत को अपनाने वाला, सहाबा और सलफ के मनहज को अपनाने वाला, उसकी बात सुन रहे हैं। आप जिसकी बात सुन रहे हैं क्या वो मोतबर है, उसकी बात मोतबर है, क्या उसकी बात पे भरोसा किया जा सकता है या नहीं, ये आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर आप हर सोशल मीडिया पर आने वाले मुकर्रर की बात सुन रहे हैं तो मतलब ये है कि आप अपने आप को हलाकत की तरफ ले जा रहे हैं। तो मेरे भाइयों, बहुत ज़रूरी है आज के इस माहौल में जहाँ सोशल मीडिया बहुत आम है कि हम एक सलफ़ी मनहज के मानने वाले को, एक अहले हदीस आदमी को, एक अहले हदीस आदमी को हर आदमी की बात सुनते हुए देखते हैं, वो ये समझता है कि मैं इस काबिल हूँ कि मैं मनहजी और गैर मनहजी आलिम की बात में फ़र्क कर लेता हूँ। ये गलत बात है, आपको इतना ज़्यादा इल्म नहीं है, आपके पास इतना इल्म नहीं है कि आप एक मनहजी और गैर मनहजी की बात में फ़र्क कर सकें। आपको इतना इल्म हासिल करने की ज़रूरत है जहाँ आप देखते हैं कि उलमा के पास इतनी काबिलियत होती है कि वो आदमी की बात सुनकर ये फ़ैसला कर लेते हैं और ये फ़र्क भी कर लेते हैं कि इसकी बात सही है नहीं। तो मेरे भाइयों, आम इंसान को आम अहले हदीस को हर आदमी की बात नहीं सुननी चाहिए। आपको इस बात का यकीन करना ज़रूरी है कि जिस इंसान की, जिस मुकर्रर की, जिस स्पीकर की आप बात सुन रहे हैं, क्या वो मोतबर आलिम है या नहीं। इसलिए हम बहुत सारे नौजवान हर फितना जो आज के ज़माने में पैदा हो रहा है उसमें मुलव्वस नज़र आते हैं, उस फितने में फंस जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास इल्म, मज़बूत इल्म नहीं है। अगर इल्म भी है तो इतना ठोस और मज़बूत इल्म नहीं कि वो आदमी की बात में फ़र्क कर सकें कि उसकी बात काबिल कबूल है या नहीं। तो मेरे भाइयों, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का तहफ़ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की हिफाजत, इसके बहुत सारी शक्लें हो सकती हैं। सबसे अहम शक्ल जो मैंने आपके सामने ज़िक्र की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नामूस की हिफाजत की जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अगर गुस्ताखी होती है तो उसके लिए जो मुनासिब इक़दामात जो हो सकते हैं हम मुस्लिम माशरे को करना चाहिए। और एक अहम बात जो मैंने आपके सामने बताई कि बिदात व खुराफात की रोकथाम, बिदात जो हमारे माशरे में है इसको रोकना, लोगों को बिदातों से दूर रखना, ये भी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की हिफाजत है।
और लोगों के दरमियान प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें आम करना, ये भी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की हिफाजत है, उसका तहफ्फुज़ है। इस बहुत सारी बातें चीज़ों मैंने आपके सामने रखी हैं, बस इन्हीं बातों पर मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सभी भाइयों और बहनों को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और आपकी नबूवत को सही मानों में समझने की तौफीक अता फ़रमाए, और अल्लाह ताला हम सब भाइयों और बहनों को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत का कमा हक़ तहफ़्फ़ुज़ फरमाने अता फ़रमाने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।